गाय और इसका मुन्ना दोनों मिलकर खेत को जोतते हैं और उसमें भुट्टे की खेती को करते हैं और पानी भी डालते हैं। एक दिन एक हरामखोर बंदर आ जाता है और भुट्टे की खेती को तलवार से नष्ट करने लगता है। ये सब गाय और इसका मुन्ना देख लेते हैं। जब गाय बंदर से कहती है तो बंदर उस पर तलवार से हमला कर देता है और गाय को मार डालता है। ये सब मुन्ना देख रहा होता है और रोते हुए पुलिस को फोन लगता है। पुलिस आती है और मुन्ने की बात को मान लेती है और बंदर को पकड़कर जेल ले जाती है। और ये क्या आपने मुन्ने के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तक नहीं किया?